हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर। आज हम बना रहे हैं खमन ढोकला। बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होगा। तो इसके लिए हमने 3 कटोरी बेसन लिया है। अब हमने 1 कटोरी सूजी ली है, जिसमें पानी डालकर 5 मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो सूजी फूल चुकी है, इसे हम छान लेंगे और बेसन में मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें छाछ ऐड करेंगे और इसका एक घोल बनाएंगे। तो घोल हमारा तैयार हो चुका है। इसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा हल्दी पाउडर। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने एक कंटेनर लिया है, जिसमें हम पानी ऐड करेंगे और पानी को गर्म होने देंगे। अब प्लेट में हमें चारों तरफ ऑयल अच्छे से लगाना है। अब हम घोल के अंदर 1 इनो ऐड करेंगे। इसे मिक्स करके हम इसे प्लेट में डालेंगे। अब हम इसे स्टीम होने के लिए 15 मिनट के करीब रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे ऊपर। तो 15 मिनट बाद हम इसे फोक की मदद से चेक करेंगे। बैटर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, तो हमारे खमन ढोकला तैयार हो चुका है। अब हम इसे चौकोर आकार में कट करेंगे। अब हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें थोड़ा ऑयल ऐड किया है। इसे गर्म होने के बाद हम इसमें राई ऐड कर देंगे और 1-2 चुटकी के करीब हल्दी भी ऐड करेंगे। फिर हमने प्याज ऐड किया है, हरी मिर्ची ऐड की है। फिर हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें खमन ढोकला ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो खमन ढोकला बनके तैयार हो चुका है। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।